हेलो फ्रेंड्स, संध्यास किचन विथ लव को आपण मानक स्वागत करुच्ची। मुझे आपण मान सहित शेयर करने को जाऊँगी मसला कुंदुरी। कुंदुरी खाइबा को प्राय पसंद करती, कुंदुरी को देखिले नाक टेकी था, किंतु मु आज कुंदुरी रे बहुत बढ़िया रेसिपी बनैबी। ताकू खाइले कहीं जानीपर यह कुंदुरी होली यार टेस्ट पूरा छतु भली लगे। कुंदुरी यह रेसिपी देखा वीडियो को स्किप न करी फुल वाच करूँ। जदि वीडियोटी भल लगे तेबे गोटे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल रे नुआ थिले निश्चय सब्सक्राइब करेंगे। तेबे आसतु स्टार्ट करवा आज रेसिपी। मसला कुंदुरी करने 250 ग्राम कुंदुरी नहीं या पानी रे भल भाव में धोई ना। कुंदुरी को धोई सारा। कुंदुरी को काटिला बेले कुंदुरी दुई पट साइड काटि नहीं मझीर दुई फाल कर जिते कुंदुरी ने कषी कुंदुरी देखिकी ने। जदि कुंदुरी भीतर लाल होती से तरकारी कले टेस्ट लगी न था, टी खटालिया लगी था। सब कुंदुरी को दुई फाल कर काटि नहीं। एति सहित गोटे मीडियम साइज आलू नहीं, आलूर चोपा छड़ी नहीं। आलू को लंबा साइज रे पतला करी काटि नेउछि। दुईटी मीडियम साइज पियाज नहीं, पियाज रु चोपा छड़ी दुई पट साइड काटी 4 खंड करी नहीं पियाजर पाखुड़ा बाहर कर नेउछि। देखंतु एही भली पियाजर पाखुड़ा बाहर करने। पियाजर पाखुड़ा बाहर कर सारानी। पियाजर एही मझी पार्ट को छोट छोट खंड करी काटि नेबी। सबको एबे काटी सारानी। एबे सबको बोल रखी नेउछि। कुंदुरी आलू को बोल रखी नहीं। एथिरे 1/4 चामच लुण, 1/4 चामच हलदी गुंड, 1/2 चामच लंका गुंड, गोटे बड़ चामच बेसन पकई भल भाव में गोड़े नेबे। एथिरे पानी दे जमा गोड़ेबानी। सब मिसी सारा पर एठी मते कुंदुरी आलू सुखिला देखा जाउछि। एथिरे गोटे चामच पानी दे गोड़े नेउछि। पानी दे गोड़ेले देखि पारथुए आलू आ कुंदुरी ऊपर गोटे कोटिंग होईछि। एबे ए सब को तेल रे कषि नेबी। कुंदुरी आलू कषिया पई गैस ऑन करी कढ़ई बसी गरम करी नेछि। एथिरे गोटे चामच सोरिष तेल पकई गरम हेबाकू छाड़िबा। तेल गरम हो गलानी। एही गरम तेल रे कुंदुरी आलू को पकई नहीं उल्ट पलट करी गोटी गोटी करी खेली नहीं कभर दे गैस फ्लेम लो करी सिझिबाकू छाड़िबा। 2 मिनिट छाड़ी गोड़े नउथिबे। लो फ्लेम रे कुंदुरी आलू सिझिबार 5 मिनिट हो गलानी। देखंतु आलू कुंदुरी सिझि जाइछि। एबे गैस फ्लेम मीडियम करी कुंदुरी आलू को लाल कलर हेबा पर्यंत भाजिबा। कुंदुरी आलू भाजी होई लाल कलर हो गलानी। कढ़ईरु बाहर करी नेउछि। आलू कुंदुरी भाजी सारी कढ़ईरु बाहर करी नेई सेही सेम कढ़ई रे 1/2 चामच तेल पकई गरम करी पियाजर पाखुड़ा को पकई हल्का भाव में भाजी नेबी। पियाज को बेसी कड़ा करी भाजिबानी, जस्ट पियाज भाजी हेबो एवं पियाजर कंचा बास्ना जीव से पर्यंत भाजिबा। पियाज हल्का भाव में भाजी हो गलानी। कढ़ईरु बाहर करी नेउछि। पियाज को बाहर करी नेइछि। एबे गोटे मसला प्रस्तुत करिबा। हेमदस्ता रे 5 रु 6 कला रसुण, 1 इंच अदा, गोटे कंचा लंका को पकई दरदर खंड करी छेची नेबी। एमिति मसला छेचिकी मसला कषिले तरकारी बढ़िया टेस्ट होता है। अदा रसुण कंचा लंका छेची हो सारानी। एबे मसला कषि नेबी। मसला कषिया पे गैस ऑन करी कढ़ई बसी गरम करी नेछि। एथिरे गोटे चामच सोरिष तेल पकई नेउछि। तेल गरम हो गलानी। 1/2 चामच जीरा पकई नेउछि। जीरा फुटिलानी। छोट छोट काटी रखिथिबा पियाज को पकई लाइट गोल्डन कलर हेबा पर्यंत कषिबा। पियाज कषि होई लाइट गोल्डन कलर हो गलानी। एबे एथिरे अदा रसुण कंचा लंकार छेचा को पकई 2 सेकंड कषि नेबी। अदा रसुण कंचा लंका कषिबार 2 सेकंड हो गलानी। गोटे टमाटो को छोट छोट करी काटी नेछि। एथिरे पकई नेउछि। 1/2 चामच जीरा गुंड, 1/2 चामच धनिया गुंड, 1/2 चामच हलदी गुंड, गोटे चामच करी पाउडर कलर पाई, गोटे चामच काश्मीर लंका गुंड, 1/2 चामच ठारू कम लुण। लुण देखिए पकेबे कारण कुंदुरी आलू रे आमे आगुरु लुण पकेइथिले। अल्प पानी दे लो फ्लेम रे मसला को कषिबा। मसला रो तेल छाड़िबा पर्यंत 7 रु 8 मिनिट लो फ्लेम रे मसला कषिबार होई गलानी। मसला कषि होई मसला रो तेल छाड़िलानी। एबे एथिरे कुंदुरी आलू को पकई नहीं मसला सहित 1 मिनिट कषि नेबी। कुंदुरी आलू मसला सहित कषिबार 1 मिनिट हो गलानी। एथिरे गोटे ग्लास गरम पानी दे भल भाव में गोळेई नहीं तेल रे भाजिकी रखिथिबा पियाज पाखुड़ा को पकई नहीं कवर दे देबा 5 मिनिट। एठी गैस रे फ्लेम मीडियम करिबा। 5 मिनिट पर कवर बाहर करी नेउछि। देखंतु कुंदुरी आलू तरकारी लुक केते बढ़िया देखा जाउछि। गैस ऑफ करी नेउछि। एबे एथिरे किछि धनिया पत्र कटा पकई गोळेई नेउछि। देखंतु तरकारी ग्रेवी यही भली लतपतिया रखिबा। यार ग्रेवी बेसी पतला कले तरकारी जमा भल लागिबनी। याकू भात, रुटी, पूरी, पराठा सहित खाइले बहुत बढ़िया लागिबो। वर्तमान प्रस्तुत हो गला मसला कुंदुरी। आशा करुछि एही रेसिपी निश्चय आपण मानकु भल लागिबो। एही प्रोसेस रे मसला कुंदुरी बनातु, खांतु। रेसिपी केमति लागिला कमेंट करी जणाइबे। आज पई रहिली पुणी आसीबी गोटे नुआ रेसिपी नै कि से पर्यंत रहिली। नमस्कार, जय जगन्नाथ।